साथियों, नॉलेज फॉर ऑल यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है साथियों। मैं डॉक्टर प्रताप सिंह एक नए जोश के साथ आपके लिए एक लाया हूँ एलो कफ केयर सिरप। इस सिरप के बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ। ये एक हर्बल आयुर्वेदिक कफ केयर सिरप है। इसके अंदर मुलेठी, घृतकुमारी, मुनक्का, तुलसी के सबसे ये सिरप बनी हुई है साथियों। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये सर्दी, ज़ुकाम, खांसी और गले में खराश होना उसमें काम करती है। इसको उपयोग करने का जो तरीका है साथियों, सुबह और शाम खाना खाने के बाद 2-2 ढक्कन गुनगुने पानी में इसका इस्तेमाल करें साथियों। ये आयुर्वेदिक है, हर्बल है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। थैंक यू, ऑल द बेस्ट, बेस्ट ऑफ लक, थैंक यू।